हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, मेरे एक व्यूअर की बाइक में प्रॉब्लम आ रही थी कि उसकी बाइक में जो सेल्फ का जो सिस्टम वो काम नहीं कर रहा है। उसकी सेल्फ स्टार्ट की मोटर नहीं स्टार्ट हो रही है। उसका जो न्यूट्रल पे डालने के बाद वो जो न्यूट्रल की लाइट है वो भी नहीं जल रही है। तो मैंने उसको सोल्यूशन बता दिया था, पर उसको समझ नहीं आ रहा है। उसने किसी और मैकेनिक से सलाह ली कि जो एक डायोड होता है उसको हटा के उसने डायरेक्ट करके देखा तो क्लच दबाने से न्यूट्रल की लाइट जल रही है। तो वो कह रहा है कि डायोड को बदलने से क्या मेरी बाइक ठीक हो जाएगी। तो मैंने उसको सोल्यूशन में से बता दिया है, पर उसने कहा कि ऐसा क्यों होता है, उसको थोड़ा डिटेल में समझाओ। तो उसके लिए मैंने वीडियो बनाई है। तो ये वीडियो आपके भी समझ में आएगी और आपके भी काम आएगी। तो उससे पहले मैं इस सर्किट का थोड़ा डिटेल में बता देता हूँ। ये हमारी बैटरी है, ये हमारे न्यूट्रल का स्विच है, ये हमारे क्लच का स्विच है, ये डायोड है, ये न्यूट्रल वाली लाइट है, और ये सेल्फ का बटन है, सेल्फ स्टार्ट का बटन है। ये हमारे सेल्फ स्टार्ट की रिले है और ये सेल्फ स्टार्ट की मोटर है। तो हमारे जो बाइक का सर्किट होता है उसमें क्या होता है, जब हम बाइक को न्यूट्रल में डालते हैं और सेल्फ स्टार्ट का बटन दबाते हैं, न्यूट्रल का जो बाइक को न्यूट्रल में डालते हैं तो न्यूट्रल वाली लाइट जल जाती है। और जब उस टाइम हम सेल्फ का बटन दबाते हैं तो रिले ऑन हो जाती है और सेल्फ की मोटर चालू हो जाती है। तो और अगर हमारी गाड़ी न्यूट्रल में नहीं है, गियर में है, तो हमारी जो न्यूट्रल वाली लाइट है वो बंद हो जाती है। और उसके बाद जब हम सेल्फ स्टार्ट का बटन दबाते हैं तो रिले ऑन नहीं होती है, सेल्फ की मोटर काम नहीं करती। ये एक प्रोटेक्शन सिस्टम है ताकि गलती से मान लो गियर में गाड़ी है और हम सेल्फ का बटन दबाते हैं तो गाड़ी आगे की तरफ ना भाग जाए, उससे बचाने के लिए ये इसको सिस्टम को बनाया जाता है। अगर मान लो गाड़ी गियर में है और उस टाइम पे गाड़ी गियर में है और हम नहीं चाहते कि वो आगे की तरफ भाग जाए सेल्फ का बटन दबाते ही, तो उसके नीचे हम जो है क्लच का स्विच डालते हैं ताकि क्लच दबाने से इंजन डिसएंगेज हो जाए, क्लच डिसएंगेज हो जाए और इंजन आगे तरफ ना भागे। और उसी टाइम पे ही रिले को करंट भी मिल जाए, जिससे कि रिले भी चालू हो जाए और सेल्फ स्टार्ट की मोटर भी चालू हो जाए। तो उस केस में जैसे हम ये क्लच का स्विच है, ये हमारे क्लच के आगे की तरफ लगा होता है। जैसे हम क्लच को दबाते हैं तो ये ऑन हो जाता है, ये ऑन हो जाता है। और जैसे इसको दबाने के बाद हम सेल्फ दबाते हैं तो हमारी सेल्फ की मोटर काम करने लगती है। तो उस केस में हमारा जो न्यूट्रल की लाइट है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं न्यूट्रल की लाइट दोनों ही वायर से जुड़ी हुई है, तो उस केस में हमारी न्यूट्रल की लाइट क्यों नहीं जलती है? तो वो इसलिए नहीं जलती है क्योंकि यहाँ पे एक डायोड लगा होता है। ये डायोड इसलिए लगाते हैं ताकि न्यूट्रल की जो सिग्नल और क्लच का सिग्नल जो है सेपरेट रहे। न्यूट्रल से आने वाला जो करंट है और क्लच से आने वाला करंट है वो सेपरेट रहे। तो जो डायोड है इसका फंक्शन ये होता है कि एक तरफ करंट को जाने देता है और दूसरी तरफ करंट को वापस नहीं आने देता। अब यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे न्यूट्रल का स्विच ऑन किया तो जो करंट है वो इस डायोड से इस तरफ नहीं आ पाएगा, इस डायोड से इस तरफ नहीं आ पाएगा। और अगर मैं क्लच वाला स्विच दबाता हूँ, ये करंट जो है इस तरफ नहीं जा पाएगा और ये करंट अब सीधे रिले में चला जाएगा। और जब हम सेल्फ का बटन दबाएंगे तो रिले ऑन हो जाएगी। ये जो डायोड आपने देखा होगा, आपने शायद अपनी बाइक में देखा होगा, ये कुछ इस तरह का दिखाई देता है। ये कुछ इस तरह का दिखाई देता है। इसके ऊपर जो है ये डायोड का सिंबल बना होगा। ये डायोड का सिंबल में माइनस प्लस होगा। किसी डिवाइस में ऐसा सिंबल नहीं होता, उसमें कुछ ये इस तरह का नीचे से दिखाई देता है और उसके ऊपर बस कुछ कोड लिखे हुए होते हैं। तो इसमें दो तरह की पिन होती हैं, दो पिन होती है इसके अंदर, एक वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल। ये इसलिए ऐसा बनाया जाता है कि इसको उल्टा ना लगाया जा सके। जब ये डायोड उड़ जाता है, मैं आपको इसको रिप्लेस करके दिखाता हूँ। तो इस डायोड के या जब ये डायोड उड़ जाएगा तो ये शॉर्ट हो जाता है या ओपन हो जाता है। मैक्सिमम केसेस में ये शॉर्ट हो जाएगा
उस केस में क्या होगा कि ये और ये कनेक्शन आपस में जुड़ जाएंगे। जब ये शॉर्ट हो जाता है तो उसमें दोनों तरफ करंट जाने लगता है। उस केस में क्या होगा, इसकी पहचान क्या है कि जैसे ही आप क्लच का बटन दबाएंगे तो क्लच के बटन दबाने से आपकी ये जो न्यूट्रल वाली लाइट है ये जल जाएगी। जैसे जैसे आप क्लच का बटन दबाएंगे तो न्यूट्रल की लाइट भी जल जाएगी और सेल्फ भी काम करेगा। और अगर न्यूट्रल का अगर आप स्विच दबाते हैं तो तब भी ये लाइट जलेगी। तो अब जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे न्यूट्रल का बटन दबाने से भी, मतलब न्यूट्रल पे बाइक को करने से भी न्यूट्रल की लाइट जलती है और क्लच को दबाने से भी न्यूट्रल की लाइट जल जाती है। तो अगर ऐसा आपकी बाइक में होता है तो आपका डायोड खराब है। और अगर ऐसा नहीं हो रहा है, अगर आपके क्लच दबाने से आपकी जो है न्यूट्रल की लाइट नहीं जल रही है और सेल्फ काम कर रहा है, और न्यूट्रल की लाइट जब जलती है जब आप न्यूट्रल पे डालते हैं तब लाइट जल जाती है, तो इसका मतलब आपका डायोड ठीक है। तो जो मेरा व्यूअर है उसको किसी ने बता दिया है कि डायोड खराब है इसलिए आपकी न्यूट्रल की लाइट जल रही है, क्लच दबाने से लाइट जल रही है उसको शॉर्ट करने से, तो जो कि गलत है। आपकी न्यूट्रल की लाइट न्यूट्रल का बटन दबाने से नहीं जल रही है तो इसका मतलब ये आपके जो स्विच है वहाँ से कोई फॉल्ट है। उस केस में आपको अपने जो बाइक की जो चेन स्प्रॉकेट सेट होता है, उस चेन स्प्रॉकेट का जो छोटा स्प्रॉकेट होता है जो इंजन के मैग्नेटो वाली साइड में लगता है, उससे रिलेटेड आपको वायरिंग चेक करनी चाहिए। तो इसमें डायोड का फॉल्ट नहीं है। अगर आपको डायोड के लगे होते टाइम और डायोड को हटाने के बाद, इसको शॉर्ट करने के बाद अगर अलग अलग रिजल्ट मिल रहे हैं तो इसका मतलब डायोड तो ठीक है। तो आपको न्यूट्रल वाला सिस्टम चेक करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी बाइक में प्रॉब्लम है तो आप समझ गए होंगे कि ये प्रॉब्लम डायोड की नहीं है, ये आपके न्यूट्रल के स्विच की है। और अगर डायोड खराब हो जाता है तो क्लच को दबाने से भी न्यूट्रल की लाइट जलेगी। तो इस डायोड का यही फंक्शन होता है। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।